and one more crockery set. Congratulations, Mr. and Mrs. Sharma. Crockery, लिफाफे, bouquet, repeat. The story of a wedding gift. अच्छा देख आदि ने क्या दिया? I'm sure उसने भी लिफाफा ही दिया होगा. I know that guy too well. Nope. शादी के बाद कितना मैच्योर हो गया रे तू आदि. मैं तो तुझे लेजी समझता था. तू तो देव मानुस निकला रे. Atomberg mixer grinder. What a thoughtful gift. Finally, someone gave something useful as a wedding gift. देखा? मेरे दोस्त कितने औसम है. और एक तेरे. वही क्रॉकरी लिफाफे. मजाक कर रहा था. सॉरी. अच्छा चल इसका इनॉग्रेशन करते हैं. हाँ? प्लीज. Ready? Ready. One. Two. And three. Oh, nice. Nice. अच्छा ये कहाँ जाएगा? इसकी मशीन होगी ना? हाँ. वो निकाल. मेरा इसका मैनुअल. एक मिनट. अरे एक सेकंड. ये आराम से यार. ओवर एक्साइटिंग. ये तो चाइनीज में है.